ਨੇ 8ਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦਾ ਚੈਪਟਰ ਰਸ਼ੀਆਂ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੇਟਾ ਆਪਾਂ ਦੋ ਚੈਪਟਰ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੀ ਕਰਵਾਏ ਸੀ ਜੋ ਕਿ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ ਬੇਟਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇਕਰ ਉਹ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀਆਂ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇਖ ਲਓ ਤੇ ਜੇਕਰ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਬੇਟਾ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦੋ ਹਾਂਜੀ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬੇਟਾ ਰਸ਼ੀਆਂ ਦੀ ਤੁਲਨਾ यह बेटा थोड़ा सतमां चैप्टर है देखो इस दे नाम तो ही अपना पता लगता है आ, इस नाम देखो राशिया की दे तुलना मतलब दो संख्या दे तो दे की तुलना करनी है क्वेश्चन लैके आए हूं बेटा हेठ लिखा के अनुपात पता करो तुलना आप कर सकते हैं उन्होंने अनुपात अनुपात की होंगे बेटा आपने जो भी दो संख्यावा दिखाई आप उन्होंने अपने भिन्न रूप लिख लेना है भिन्न रूप लिख के आपका अनुपात पता कर सकते हैं देखो अपने को है सैकल की गति बारह किलोमीटर प्रति घंटे का कार की गति छत्ती किलोमीटर प्रति घंटे जो बेटा अपने अनुपात पता करना है तो सब तो पहला इसकी आपने चैक करनी है कि इसकी सेम होगी हम तो देखो ये अपने को किलोमीटर प्रति घंटे है यह भी अपने को किलोमीटर प्रति घंटे है आप इत लिखांगे साइकल गति बारह किलोमीटर प्रति घंटा अपने को कार की गति है जो अपने को है छत्ती किलोमीटर प्रति घंटा हम बेटा आप देखो बेटा आपका ने इसका अनुपात पता करना है अनुपात बराबर आ जाएगा साइकिल की गति चलेगा बेटा कार देखो बारह बटा छत्ती इस लिख लिया आपू 12, बारह एक बारह बारह ती छ एक बटा दिन जो इसका भिन्न रूप है अपने को एक बटा दिन इस लिख सकते हैं बेटा एक अनुपात

दस नुना कर दागे आप हजार आ अपने को दस हजार मीटर हम अपने अनुपात पता करना है दस का दस हजार मीटर दस मीटर दस हजार मीटर अनुपात पता करना है बेटा हम एक राशि अपने को है दस दूसरी राशि आ गई अपने को दस हजार एक जीरो ना जीरो कट जाएगी बेटा तो आ गया अपने को एक बटा हजार इसका अनुपात आ जाएगा एक अनुपात एक इस तरीके बेटा आप राशिया की तुलना करनी है जिन्होंने आप देने भी अपने अनुपात पता करनी है तो इस तरीके आप कर देखो बेटा हम आप इसका तीसरा क्वेश्चन लवेंगे तीसरा क्वेश्चन आपने करना है एक घंटे का सौ सकिंटा हम आप पता है बेटा एक घंटे किट होंगे मिनट

हम आपने को घंटे च किन्नेट आए हैं बेटा छत्ती सौ बेटा सौ लगा देंगे बेटा दो जीरो दो जीरो कट जाए अपने को छत्ती बिस सकते हैं छत्ती अनुपात एक इस तरीके बेटा ये अनुपात संबंधित सी अः अपने अनुपात पता किए अः हूँ आप बेटा अगे सवाल लवें जो वह अंकित पुल कटौती संबंधित लवेंगे इसका दूसरा क्वेश्चन लिया है उन्नीस सौ भी रुपए अंकित मुल वाला एक पैकेट अठारह सौ चालीस रुपए बेचा विच जाता है कटौती कटौती प्रतिशत पता करो सब तो पहला आप संबंधित फॉर्मूले लिखते हाँ कटौती अपने को बराबर होंगी है अंकित मुल माइनस वेच

कटौती प्रतिशत किराबर देख होंगी देखो कटौती प्रतिशत बराबर होंगी अपने को कटौती बटा अंकित मूल गुणा सौ मतलब जो अपने डिस्काउंट परसेंटेज फाइंड आउट करनी है वो इक्वल होएगी डिस्काउंट अपॉन मार्केट प्राइस ਮਾਰਕੀਟ ਪ੍ਰਾਈਸ ਨੂੰ ਬੇਟਾ ਆਪਾਂ ਐਮ ਪੀ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਗੁਣਾ ਮਲਟੀਪਲਾਈ 100 ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅੰਕਿਤ ਮੁੱਲ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ ਅੰਕਿਤ ਮੁੱਲ ਬੇਟਾ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀ ਆ ਸਪੋਜ਼ ਕਰੋ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ਰਟ ਵਗੈਰਾ ਲੈਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਸ਼ਰਟ ਲਈਤੀ ਤੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ 400 ਰੁਪਏ ਦੀ उस पर लिखा हुआ है जो उससे स्लिप लगी हुई है वो चार सौ रुपए की लिखा हुआ है, है उसकी पर दुकानदार सौ जाएगी तब तो जो बेटा उसने मुल कटाया की है कटौती है जो थोड़ू उसने प्राइस से बेचिया चार सौ की लिखी हुई सी शर्ट थो उसने कहा इसते डिस्काउंट है साढ़े तीन सौ की लग जाएगी तो बेटा जिसते उसने बेचिया बेच मा है

जिन्हों आप एम पी लिख सकते किस सौ भी रुपए तो अपने को वेच मोल कि बेटा देखो इन्नेचा बेचा कि अठारह सौ चाली चाह वेज मॉल की होगा जिन्हों आप एस पी लिख दे सौ चाली तो हम बेटा कटौती तो इसकी डिस्काउंट आपका हमें पता है कि अंकित मूल माइनस वेज मूल होता है अंकित मूल है अपने को उन्नीस सौ बी वेज मूल है अपने को अठारह सौ जीरो चो जीरो कुछ आ बेटा जीरो ये तो हाँ नौ तो हाँ है कि इतने बारह मांगे बारह चो चार कुछ आ जाएंगे आठ उन तो आठ चो आठ कुछ मांगे तो जीरो होता है तो इसका मतलब आपको कटौती कि बेटा अस्सी रुपए हम देखो आपने कटौती प्रतिशत करनी है कटौती प्रतिशत होंगी बेटा कटौती बटा अंकित मुल गुणा सौ गुणा सौ आ जाएगा बेटा हम देखो अपने को कटौती है अः अपने को अस्सी अंकित हो अपने को उन्नीस सौ भी गुणा सौ जीरो जीरुन लो बेटा हमने चार कटा चौक चौकी सोलह इतों अपने को तीन रह जाएंगे अठ चौका बत्ती इस, इस कट देंगे दो गुनी चार चार गुनी अठ तो यह अपने को आ गया बेटा सौ वटा चौबी सौ वटा चौबी आपसा कट सकते हैं देखो पंजा दुना सौ बारह दूना चौबी फिर इस अगे कट सदा पच्ची गुना पे गुणी बारह छो आएगा बेटा पच्ची बटा छे हूँ पच्ची आप छे से बेटा छे चौक चौबी तो एक अपने को बाकी बचगी बेटा तो इसको आप सही के रूप लिखीए इसनों आप सही के रूप में लिखा बेटा तो यह आ जाएगा अपने को चार सही एक बटा छे देखो इसके देखा छोवी को दूसरा क्वेश्चन लिया है देखो की है क्वेश्चन अंकित मुलतेशत कटौती देने उपरंत एक साढ़ी सात सौ भी रुपए बेची है इसका अंकित मूल्य पता करो वेरी इंपोर्टेंट है बेटा ये क्वेश्चन देखो हल्की में करा की पता करना है इस बेच आप अंकित मूल्य जो चीज पता करनी है बेटा उस लगे मान लो अंकित मूल्य बराबर अंकित मूल्य मुल में आप एम पी भी लिख लेने एम पी बराबर है अपने को एक्स उस तो बाद देखो बेटा प्रतिशत जो दिखी हुई है कि प्रतिशत किसते है वो? अंकित मुलते कटौती है जो अपने बेटा अंकित मूल्य से कटौती है बी प्रतिशत मतलब एक्स एक्स अपने बी प्रतिशत कटना है ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਅੰਕਿਤ ਮੁੱਲ x ਹੋ ਗਿਆ ਕਟੌਤੀ ਹੋ ਗਈ x ਦਾ 20% ਕੱਢ ਲਵਾਂਗੇ x ਦਾ 20% ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ a ਆ ਜਾਏਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ x b 100 ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ bx 100 ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜੀ ਵਿਚਮੁੱਲ ਦੇਖੀ ਤਾਂ ਵਿਚਮੁੱਲ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵਿਚਮੁੱਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਬੇਟਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ 720 ਵਿਚਮੁੱਲ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਦੇਖੋ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵਿਚਮੁੱਲ ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ अंकित मन माइनस कटौती ठीक है बेटा ये तो मन है अपने को सात भी अंकित मूल्य है अपने को x माइनस कटौती अपने काट ली b x बटा सौ नीचे एक तरह आके अपने को क्रॉस मल्टीप्लाई करके हल कर लेंगे सात भी बराबर आ जाएगा 100 x माइनस बी एक्स बटा 100 आ जाएगा अपने को सात सौ भी बराबर अस्सी गुना कर देंगे बेटा अस्सी नौ आ जाएगा नौ आ जाएगा मुला अपने आ गया नौ गुना सौ नौ सौ मतलब अपने को अंकित मुल अपने एक्स दिया अंकित मुल अपने को आ गया है